पानी के बारे में आया था। तो ये छोटा वाला वैसे वैसे भाग गया, डर गया। चलो हाँ, जिन जिन लोगों को नहीं पता, मेरे को भी रूबिक क्यूब सॉल्व करना आता है। कौन कौन ये आ जा सॉल्व करके दिखाता हूँ। कौन कौन चाहता है कि मैं रूबिक क्यूब सॉल्व करूँ पूरा? सॉल्व तो कर लूँगा, लेकिन इसकी वीडियो बनाऊँ। कमेंट में बताना। अभी फ़िलहाल मैं आता हूँ फ्रंट कैमरे के ऊपर। ओके, जो फ्रंट कैमरे से आ गया, यहाँ पर कैमरा भी चेक करना पड़ेगा। यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ ये रूबिक क्यूब सही है, पूरा सॉल्व करना है। सबसे पहले हमें आज स्क्रैम्बल करना है। सबसे पहले पूरी अच्छी तरीके से स्क्रैम्बल करके दिखाऊंगा। सही है ये पूरा स्क्रैम्बल। फास्ट फॉरवर्ड पर डालो। देखो पूरा स्क्रैम्बल हो चुका है। देखो पूरा स्क्रैम्बल। अब फास्ट फॉरवर्ड कर देते हैं। फास्ट फॉरवर्ड से डालने से पहले मैं आपको बता दूँ, पहले एक लेयर कंप्लीट कर लेंगे वाइट वाली। वाइट दिखती ये वाली लेयर कंप्लीट रहेगी। ये देखो नीचे रखना है आप लोगों को, तो यहीं पर देख बताइए आप। सबसे पहले हमें तो कंप्लीट हो चुकी है वाली लेयर। दूसरी मतलब अब ये वाली जो दिखाता हूँ, तो ये वाली जो लेयर है ना, देखो ये वाली की साइड से कंप्लीट है। ये देखो यहाँ पर भी एक इनकम्प्लीट है। ये हमने कंप्लीट करना है पूरा, जैसे कंप्लीट करते हैं। यहाँ पर मैंने सेकंड लेयर भी बना चुका हूँ, देख लो। सेकंड लेयर भी कंप्लीट है। ऊपर एक क्रॉस बनाना होता है, वो भी कंप्लीट हो चुका है। अब हमें क्या करना है, अब हमें ये जो देख रहे हो ना, ये एज ब्लॉक, इसको सारों को इससे अपने इससे मैच करना है, सेंटर ब्लॉक से। ये मेन ब्लॉक होता है, जो भी बोल रहे हो। अब इससे मैच करवाता हूँ। ये देखो ये सारे मैच होगा, सारे मैच हो चुके हैं। अब हम लोग क्या करना है, अब हमें ये जो कोने देख रहे हैं आप, इन कोनों को सही करना है। उसके बाद हमारा रूबिक क्यूब बन जाएगा। चलो ऐसा ये हो गया हमारा रूबिक क्यूब डन। फ्रंट कैमरे से हटकर पूरा ये कंप्लीट हो चुका है। सही है, आसान होता है।
अब वीडियो बना रहा था तो सही से कैमरे में दिखाना भी होता है, तो उसकी वजह से खराब बन गया था थोड़ा। तो ये देख सकते हैं पूरा का पूरा बन चुका है, एकदम शाइन मार रहा है यार क्या। ओके तो बनाइए देखिए। और जिन लोगों को भी इसका पार्ट चाहिए, मतलब इसको पूरा बनाने का, तो कमेंट करना, मैं आपको सिखा दूँगा। ये 3 का मिनट ऐसे आने में बना दूँगा वैसे, तो नेक्स्ट वीडियो इसी की आएगी। और अभी फ़िलहाल तो मैं लड्डू यार, मेरे को लड्डू बस लगता है इन लोगों ने मुझे लगता है रूबिक क्यूब दिखता है यार। ये देखो ग्रीन, एक सेकंड, ये ग्रीन करते हैं वैसे। देखो ये ग्रीन वाली साइड में ये खाने रहती है, देखो ये देखते हैं, देख रहे हो करते हैं। भाई साहब खाने की कोशिश कर रहा है भाई, ऐसे मैं दिखाऊं तो दूर बैठा। भाई साहब खाने की कोशिश कर रहा है, उसे लग रहा है इसको खाना है, कोई को पता चल गया ना कुछ और है खाने का। भाई चीकू के पास करते हैं आज, रूबिक क्यूब प्रैंक करते हैं। ये देखो साहब, अभी ये भी खा रहा है। तो भाई साहब ऑस्कर पे तो कर लिया, ऑस्कर में भी सक्सेसफुल हो गया। रूबिक क्यूब प्रैंक करते हैं, लाडू पे करते हैं। आप लाडू में से सबसे खतरनाक है पूरा रूबिक। देख रहा है वो ग्रीन वाले हिस्से को नहीं करना छोटू, देख पास करते हैं, देख रहा है वो थोड़ा सा और पास करते थे। वो पास भी नहीं किया, फिर क्या कर रहा है, पास करते हैं भाई इसके। ओ भाई लाडू पे प्रैंक फेल हो गया, मुफी पे प्रैंक करते हैं, मुफी पे करते हैं। ओ भाई साहब मुफी तो मेरे हाथ में ही खा रहा है, यहाँ पर रखते थे, मुफी हाथ से खाएगा। देखो इसके ऊपर ग्रीन लाइट पड़ रही है, रेड। वो सभी खाने की कोशिश कर रहे हैं सारे, हमारे कोशिश सब उसका करके तो नीचे गिर गया। तो मैंने डालने छोटे वाले, मेरी छोटे वाला पता नहीं क्यों ना बहुत काटने लग गया है। अब तो है लाडू, लाडू लाडू को भी हम लोग पकाएंगे। वो भग गया लाडू, भग गया, ये भग गया, भगा दिया हमने। इसका टाइटल लग दूंगा, लाडू को डंडे से डरा दिया। काम करते हैं। कैसे रात हो चुकी है, यहाँ पर मैं खाना ला चुका हूँ इनका। रात तो नहीं हुई, शाम हुई है, शाम हुई है अभी फिलहाल। तो अभी इनका खाने का टाइम हुआ, तो शाम को इनका खाना डलता है। तो अभी हम लोग डालेंगे यहाँ पर खाना। ओके ओके, तो अभी यहाँ पर आप लोगों को तो पता है, इसको पहले खोलना पड़ता है। ओके यहाँ पर खोल दिया हमने गड्डी, गड्डी को मारे पट्टी, यहाँ पर कैसे यहाँ पर खोल दिया भाई साहब, डालो चलो। ओ भाई साहब पूरे भाई साहब छू मंतर। ओके तो यहाँ पर मैं रूबिक क्यूब भी ले आया हूँ फिर से। ओके यार मैं आपको अभी एक चीज़ चेक करनी है, मैं चेक करके बताता हूँ। देखो आपने देखी तो होगी वीडियो। ओके भाई यार फ्लैश बहुत तेज़ पड़ रहा है, मैं चप्पल पहन के आता हूँ, पहले चप्पल पहन के आती हूँ। चलो बस चप्पल पहन ली। लाडू ये थैली क्यों खाता रहता है। अभी मैं एक चीज़ चेक करके फिर आपसे मिलता हूँ। ओ भाई चलो भाई तुम लोग जब तक इससे खेलो, मैं एक चीज़ चेक करता हूँ। ओके नहीं है भाई, अरे मेरे को लगा था, अब वो क्या है, हर वर्षों को बच्चे देख रहे थे लेकिन नहीं है। ओके यहाँ पर खा लेते अपना
अनसॉल्व कैसे हो गया। तो भाई टाइम बदल गया, मैंने अनसॉल्व कर दिया। तो खाना वाना डाल दिया इसको, छोड़ो वीडियो कम से कम 15 मिनट तक, 15 मिनट नहीं 10 मिनट तक तो चल जाती है। तो तू क्या हो गया। और यार आप लोग वीडियोस पे तो कम व्यूज़ दे रहे, शॉर्ट्स पे भाई भर भर के व्यूज़ आ रहे हैं, 200 व्यूज़ हो गए। लेकिन हम लोग वीडियोस पे व्यूज़ नहीं दे रहे, सिर्फ 40 व्यूज़ वीडियोस पे भी व्यूज़ दिया करो यार। तो अभी फिलहाल अंधेरा तो होता है। अभी मैं एक चीज़ चेक करता हूँ, एक और चीज़ बताता हूँ, एक चीज़ तो मैंने चेक कर ली है। तो कोई चीज़ है तो आज के इसलिए काफ़ी उम्मीद करता हूँ आपको अच्छी लगी। अगर अच्छी लगे तो लाइक शेयर करना, अच्छी नहीं तो मैं तो सब्सक्राइब भी लाइक कर दीजिएगा। तो खुश हो मैं बताऊँ आपको कल के लिए बाय।